शाह जी पकड़ो वीडियो बन मैं भी चलाना दो मिनट थल्ले पिछे रोला ना पायो ना जाना थल्ले रखो जाली फार भाई राड आपने देखना भाई उसमें हमें नजर आ रहा है कुछ वो पीछे मेरा भाई ना ये आ गया एक मिनट भाई आप ना रहा है सर मैं हो गया Big back. आसी क्यों टेंशन लेना अग्गे होना है ना कुछ भी नहीं अग्गे हो नहीं जाने की चल ना भेज ओ माशाल्लाह क्या बात जबरदस्त हो गया जबरदस्त माशाल्लाह ए है भाई सब 5 नहीं है ज्यादा 5 ऊपर 5 नहीं कम से कम 8 किलो नहीं बना ओए चवान वो तो नहीं है लुली ढिला रख करो जी चलेगा को डोसना पहले जाली हम छोड़ दे ताकि वो पैरा में पौधा भी नहीं खैर मछली के लिए सही चना चाल जूते मछली भी चना नहीं आनी शुरू हो गई चना मछली तो नहीं बाहर बड़े लड़के पहुंच जी ना साडी भी थोड़ी टीम आई है बढ़िया वालेकुम उस्मान भाई बड़ी देर ना खेलना ये सवेर ते लगे सन कितने किलो का शाह जी 8 किलो ना है नहीं 4 ना जी ना 4 नहीं है ना 4 किलो हाँ जी कामरान भाई हाँ जी कामरी जी उनके तरफ वेल डन